गुड मॉर्निंग दोस्तों, जय महाकाल, जय शाम भक्तों। हमारी चिड़िया का आने का समय हो गया है और हम आपको दिखाते भी चिड़िया काफ़ी दूर है। देखिए अभी आ रही हैं। हम लोग दाना भी निकाल दिए हैं, अभी रखे नहीं हैं। अब चलते हैं, ला के बाहर रख देते हैं। रखते हैं। वीडियो को लाइक करके जाइएगा प्लीज़ शाम भक्तों। ये रहा चिड़िया का दाना, इसे हम रख देते हैं और थोड़ा सा दही चावल भी रख देते हैं उन लोग के लिए। हम घर में चले गए, हमारे तब तक चिड़िया भी आ गई, दाना भी खा रहे हैं। चलिए फिर हम चलते हैं। आप लोग वीडियो को लाइक करके जाइएगा। बाय।